سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا وبارك وسلم. قیامت والا دن جس کے نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا اور گناہوں کا بھاری ہو گیا تو خطرے میں ہے، اس کے لیے جہنم کی سزا ہے. ہم میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ قیامت والے دن اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں ملے، نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو اور ہم جنت میں چلے جائیں. چاہت تو یہ ہے لیکن اس کے لیے دنیا میں کچھ کرنا پڑے گا. ایمان والا مومن یہ دنیا میں دو طرح کے راستوں کو کرتا ہے، دو طرح کے سفر ہیں اس کے. ایک سفر جسمانی مادی اور ایک ہے روحانی. جسمانی سفر سے کیا مراد؟ ایک شہر سے دوسرے شہر چلے گئے، تجارت کے لیے چلے گئے، رشتہ داروں سے ملاقات کے لیے چلے گئے، کوئی اور ضرورت پیش آئی تو سفر اختیار کیا ایک شہر سے دوسرے شہر کا، ایک جگہ سے دوسری جگہ کا. اسے جسمانی سفر کہتے ہیں، مادی سفر کہتے ہیں. ایک دوسرا سفر ہے وہ کیا؟ روحانیت کا سفر، روحانی سفر. روحانی سفر کیا ہے؟ روحانی سفر ہے گناہوں سے نیکی کی طرف، رسوم و رواج سے سنت کی طرف، مخلوق سے ہٹ کر خالق کی طرف، غفلت سے حضوری کی طرف اور دنیا سے آخرت کی طرف. یہ روحانی سفر ہے اور یہ سفر کرنا جنت میں جانے کا جو ارادہ رکھتا ہے اس کے لیے لازمی ہے، فرض ہے، قرآن مجید میں ذکر ہے. سفر مادی ہو یا روحانی، اس کے لیے گائیڈ لائن کی ضرورت ہوتی ہے، رہبر کی ضرورت ہوتی ہے. دنیا کا بھی کوئی سفر ہو، ایک انسان نے بزنس کے لیے چائنا جانا ہے، اب جناب وہ پوری معلومات لے گا، کوشش کرے گا کوئی گائیڈ بھی مل جائے اور سارے معاملات کو طے کر کے جائے گا. اگر ویسے ہی چلا جائے بغیر کسی تیاری کے، بغیر سوچے سمجھے چلا جائے تو نقصان اٹھائے گا. جو روحانیت کا سفر ہے یہاں بھی رہبر کی ضرورت ہے، جسے شیخ کہتے ہیں، مرشد کہتے ہیں، پیر کہتے ہیں، اس کی ضرورت ہے. اور یہ سفر ایسے نہیں ہے جیسے نظر آ رہا ہے ریل گاڑی میں بیٹھے، جہاز میں بیٹھے اب جا رہے ہیں، یہ تو باطنی سفر ہے. اور یہاں ایک دشمن بھی موجود ہے، اس دشمن کا نام ہے شیطان، جو ہر وقت ڈاکہ ڈالنے کے لیے موجود کہ بندہ ذرا سا غافل ہو تو دل پہ حملہ. تو یہاں تو بہت زیادہ محتاط ہو کر رہری میں چلنے کی ضرورت ہے. انسان تب بھی طے کرتا ہے اور روحانی سفر رہبر کی ضرورت بہت زیادہ ہے. دنیا کے سفر میں بھٹک گیا تو جہنم میں تو گیا، آخر سفر بھٹک گیا تو جہنم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ہجرت کا سفر کیا تو ایک شخص عبداللہ بن عریقہ، اس کو آپ نے رہبر کے طور پر لیا، اجرت کے اوپر پیسے دیے اس کو کہ اس کو راستے کا زیادہ بہتر معلوم ہے، اچھے طریقے سے سفر ہو جائے گا. تو مادی دنیا میں سفر کی دلیل مل گئی نا، رہبر کی، مادی سفر میں رہبر کی دلیل. اچھا، اسی ہجرت کے سفر میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہیں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں، جا رہے ہیں تو راستے میں ایک شخص ملا، وہ نبی علیہ السلام کو نہیں پہچانتا تھا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہچانتا تھا. اس نے صدیق اکبر سے پوچھا کہ کون ہے، نبی علیہ السلام کی طرف اشارہ کر کے کون ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ یہ وہ ہیں جو مجھے راستہ دکھاتے ہیں، یہ وہ ہیں جو مجھے راستہ دکھاتے ہیں. وہ یہ سمجھا کہ یہ دنیاوی راستوں کی بات ہو رہی ہے، ربیٹ اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی نیت اندر یہ تھی کہ بھئی یہ مجھے آخرت کا، روحانیت کا راستہ دکھانے والے ہیں. دوسرا رہبر تو موجود ہے عبداللہ بن عریقہ، تو ان کو کیوں کا راستہ دکھانے والے ہیں، رہبر ہیں کہ یہ مجھے ہدایت دیتے ہیں، یہ مجھے سیدھے راستے کی طرف چلا رہے ہیں. جملہ ایسا استعمال کیا کہ دشمن ہر طرف سے تھا کہ پکڑ لیں، تو جملہ ایسا استعمال کیا جس سے اگلے بندے کو پوری بات کوئی بات نہ محسوس ہو. تو اس لیے آپ ایسی بات کر لی جو جھوٹ
मौके बेहतरीन थी माने के। तो बहरहाल खुलासा ये हुआ कि दोनों सफ़र के लिए हमें किसी रहबर की ज़रूरत होती है, ख़ास तौर से बातनी सफ़र के लिए। रूहानी सफ़र की इब्तिदा कैसे होती है, कब होती है? रूहानी सफ़र की इब्तिदा कब और कैसे होती है? जब इंसान किसी शेख से बैत हो जाता है, उनके हाथ में तौबा तायब हो जाता है, तो ये बैत होना ये रूहानी सफ़र की इब्तिदा हो गई। बैत होने वाला सालिक बन गया, अब सुलूक इस रास्ते को कहते हैं, इसको उसे तय करना है। और अगर खातून है तो सालिका हो गई और सुलूक को तय करना है। इस बैत का मकसद क्या है? गुनाहों को छोड़कर नेकी की तरफ आना, अल्लाह की रजा की तरफ आना। बैत का मकसद यह है कि गुनाहों का खोट रग रग और रेशे रेशे से निकल जाए, ये इसका मकसद है। मुरीद अगर तालिब सादिक हो, शेख अगर शेख कामिल हो, मुरीद अगर तालिब सादिक हो, शेख अगर शेख कामिल हो, तो काम बड़ा आसान हो जाता है। हमारे सिलसिला आलिया नक्शबंदिया में ज़्यादातर मामला जो रुका रहता है तरक्की का, वो रहता है मुरीद की तरफ से। वसूल अल्लाह का सफ़र, अल्लाह ताला की तरफ कुर्बत का, मायत का सफ़र, ये सफ़र हमारे सिलसिले में जो ज़्यादा रुकावट पेश आती है वो मुरीद की अपनी तरफ से आती है कि वो हिम्मत नहीं करता या उसका गुमान पूरा नहीं होता। मुरीद का गुमान ये होना चाहिए कि मेरे शेख नेक हैं, मुझे इनकी सोबत से आखिरत की फिक्र मिलेगी, मुझे इनकी सोबत से नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत मिलेगी, और मैं इनके चेहरे को देखूँ तो मेरे लिए इबादत है, इनका दीदार मेरे लिए इबादत है, और इनके साथ रहना मेरी इबादत, बातों पर अमल करना मेरे लिए खैर है। अगर शेख कामिल मुत्तबे सुन्नत हमने ले ली, ये चीज़ें उसके लिए ज़रूरी हैं गुमान करना। हाँ, अगर शेख किसी बेपर्दगी में है, बड़े गुनाहों में है, खुले गुनाहों में, तो वो शेख बनने के काबिल ही नहीं है। ये तो बात उनकी हो रही है जो शेख कामिल हैं। तो मुरीद का गुमान बड़ा जितना ज़बरदस्त होगा उतना फ़ायदा उसको ज़्यादा होगा। तो जितनी वो शेख की सोबत में रहेगा, आना जाना रखेगा, दिल करेगा कि मैं भी मुत्तबे सुन्नत हो जाऊं और अल्लाह के करीब होता चला जाऊं। ये जो हम बैत होते हैं ना किसी शेख से, अल्लाह वाले से, इसके अंदर बहुत बड़ी एक खैर की हिकमत भी है, बड़ी प्यारी। मेरे और आपके गुनाहों के गवाह तो बहुत फरिश्ते हैं, जमीन है और हमारे जिस्म के अपने आज़ा, ये क़यामत के दिन गुनाहों की गवाही देंगे। जब इंसान बैत कर लेता है किसी मुत्तबे सुन्नत शेख से, किसी अल्लाह वाले से, तो ये क्या होता है कि ये कयामत के दिन अपनी नेकियों के ऊपर एक अल्लाह के नेक बंदे को गवाह बना रहा होता है। अल्लाह ताला इसे मौका फरमाते हैं कि देख मेरे बंदे, तेरे गुनाहों के गवाह तो बड़े, लेकिन कोई मेरा ऐसा है जो तेरे गुनाहों के नहीं, तेरी नेकियों की गवाही देने वाला कयामत के दिन होगा। खैर का जरिया है तसव्वुर सुलूक में एक लफ्ज बहुत बोला पढ़ा और सुना जाता है, कहा जाता है ये जाकिर और शागिल है। अजकार वो अशगाल, ये क्या है, क्या फ़र्क है? अजकार किसे कहते हैं, अशगाल किसे कहते हैं? जाकिर और शागिल, ये बंदा जी ये बड़ा जाकिर और शागिल है, क्या मतलब? अजकार उन वज़ाइफ को कहते हैं जो ज़ुबान से अदा किए जाते हैं। कुरान मजीद की तिलावत है, इस्तिग़फ़ार है, दुरूद शरीफ है, सुभान अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये चीज़ें, ये सब क्या हैं? अजकार। अशगाल क्या हैं? वो अमाल जो से किए जाते हैं, मुराकबा और फिर कल्ब के कुछ फिक्री अमाल होते हैं वो। तो जब कहते हैं जाकिर और शागिल है, तो ये बताया जाता है ये लिसानी करने वाला भी है, जिक्र भी करने वाला भी है। तो असगार और अशगाल मामूल के अंदर इस्तेकामत और पाबंदी बहुत ज़रूरी है और ये अल्लाह ताला को पसंद है। अक्सर सालिकीन मामूलात में नगा करते हैं, इस्तेकामत नहीं होती, डंडी मार देते हैं, फिर कहते हैं फ़ायदा नहीं हो रहा। फ़ायदा कैसे हो कि भाई हमने अमल पूरा नहीं किया? और हदीस के अंदर आता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वो अमाल पसंदीदा हैं जो मुसलसल हों अगरचे थोड़े हों, अल्लाह ताला को बहुत महबूब हैं। हमें रोज़ हज़ारों मरतबा इस्तिग़फ़ार करने की ज़रूरत नहीं, 100 दफ़ा ही कर लें, लेकिन रोज़ करें। अगर किसी से इब्तिदा में 100 पूरा नहीं हो रहा, कुछ कम हो रहा है, तो कर लें, लेकिन नागा ना करें। 3-4 दिन पुरानी बात है, मैं एक अपने कारोबारी कज़न के पास बैठा हुआ था उसकी फैक्ट्री में,
तो वो मुझे कहने लगा कि वो जिनके पास जाता था, एक बुजुर्ग थे, उनका इंतकाल हो गया हाल ही में, कहने लगा कि भी मैं उनके पास जब से जाता था, जाना कम हो गया, उनका इंतकाल हो गया, उधर जाना नहीं हो रहा, तो मैं बहुत अपने अंदर कमी महसूस कर रहा हूँ, मुझे लगता है अंदर से मैं खाली हो गया। फिर कहने लगा रोज मैं 1500 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ता था, कई आमाल उसने बताए जो हजारों की तादाद में थे, दुरूद शरीफ, इस्तिगफार, कलमा वगैरह मिला के कम से कम जो उसने उस दिन तादाद बताई वो 4000 से ज्यादा रोजाना की थी। और कारोबारी आदमी, मसरूफ आदमी, उसको देख के कोई यकीन ही नहीं कर सकता कि इतना जिक्र रोज करता होगा, और दौराने कारोबार बंदा अभी मौजूद, तो करने वाले आज भी करते हैं। इसी तरह हमारे एक साहब हैं, एक बहुत बड़ी कंपनी में, कोई मल्टीनेशनल कंपनी है, उसमें अच्छी पोस्ट के ऊपर हैं, और माशाल्लाह जाकिर भी हैं, शागिल भी हैं। करते करते उनका भी 9वां सबक आया। अब जनाब वो तहलील लिसानी रोजाना 3000 मरतबा कर रहे हैं, रोज सुबह 8 बजे ऑफिस में। और मल्टीनेशनल कंपनियां जब काम लेती हैं तो बंदे को निचोड़ लेती हैं, कहीं का नहीं छोड़ती, उन्हें पता होता है कि इसका वक्त कैसे इस्तेमाल करना है। और वो जनाब वहां पे काम भी कर रहा है, अभी प्रमोशन होने वाली है उसकी, और जनाब घर के काम भी, बाकी मामलात भी, और जिक्र अजगार भी कर रहा है। जिस दिन उसको ये सबक मिला, मैंने कहा जनाब आप इसको पाबंदी से करें, आपको 3000 की तादाद ज्यादा लग रही है अभी, लेकिन चंद दिनों के बाद जब आप इस पर आ जाएंगे, आपके अमल में आ जाएगा, ना आपका कोई नुकसान होगा दुनिया के काम में, ना कोई कमी आएगी किसी चीज में, सारे काम होते जाएंगे, और 3000 दफा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये भी होता चला जाएगा। खैर, तो उस दिन उन्होंने मुझे अपने घर किसी काम से बुलाया था, उनके घर गया, ये सबक उनको उनके घर में जाके दिया था। अब चंद एक दो दिन पहले मेरे पास आए तो कहने लगे कि अल्हम्दुलिल्लाह अब 3000 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह भी सारे कामकाज के साथ हो रहा है। तो ऐसे लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं, अगर हम भी हिम्मत फिक्र करेंगे हमारे लिए भी आसान हो जाएगा इंशाल्लाह। ताहम बहुत ज्यादा ना भी सही, थोड़ी भी अगर पाबंदी है तो ये अल्लाह ताला को बड़ी पसंद। कितनी पसंद, सुनिए हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी महबूब ने इरशाद फरमाया, कोई बंदा बीमार हो जाता है तो बीमारी में अमल थोड़े हो जाते हैं, ज्यादा नहीं कर पाता, अल्लाह ताला फरिश्ते बंदा बीमार हो गया, बीमार भी से मैंने किया, अपनी सेहत के जमाने में जितने अमल करता था बगैर किए लिखते चले जाओ। हम अगर पाबंदी से, जिम्मेदारी से, इस्तेकामत से रोज जिक्र अस्कार करेंगे, मामूलात को पूरा करेंगे, जिन दिनों बीमार होंगे खुद ब खुद बगैर किए लिखते चले जाएंगे, अल्लाह ताला लिखवाते चले जाएंगे, उस पे कयामत के दिन अजर मिलेगा। अब अगली बात, इस्तेकामत पैदा कैसे हो, इस्तेकामत कैसे पैदा हो। इस्तेकामत पैदा करने के कई तरीके हैं, उनमें से एक तरीका यह है कि इंसान अपनी डायरी बना ले, कॉपी पेंसिल हो, डायरी हो, जिसमें रोजाना के मामूलात नोट करें। एक साइड पे लिखे नमाजें, मुराकबा, तस्बीह, इस्तिगफार, दुरूद शरीफ, और आगे खाने बना ले, और रोज तादाद या लिख ओके हो गया तो टिक कर दे, नहीं हो सका तो क्रॉस कर दे, वो रोजाना बनाए। तो जो रोजाना ये चार्ट बना लेगा, डायरी बना लेगा, तो यकीनन उसको ऐसा आसानी मिलेगी और फायदा पहुंचेगा। बाद ऐसे होते हैं जो ये कहते हैं कि जी हमसे पूरा नहीं हो रहा, तो उनको फिर मैं कहता हूं कि भाई आप ये चार्ट बनाए, महीने में एक दफा मुझे व्हाट्सएप, अल्हम्दुलिल्लाह सारे लोग हैं, महीने में एक नजर देख लेता हूँ। मकसद क्या है इसका, मकसद ना कि मैंने अपना होमवर्क कहीं चेक करवाना है तो बंदा कुछ करता भी है, और पता है कि मैंने किसी को भेजना है, उन्होंने देख लेना है, तो झूठ तो बंदा लिखेगा, उनको अल्लाह के लिए करना है ना, झूठ क्यों लिखेगा। जब ये पता होगा कि मुझे दिखाना है, बताना है, तो कर भी लेगा कि भाई कुछ करूंगा तो होगा ना, भेजूंगा ना, वरना भेजूंगा कि खाली तो खाली पे पेपर तो नहीं भेजना, क्रॉस तो नहीं भेजना,
ऐसे यकीन अल्हम्दुलिल्लाह महीने में एक दफा मुझे रिपोर्ट भेज देते हैं, मैं देख लेता हूँ। तो ये सिर्फ बंदे को ना उभारने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए होता है, वरना भेजना कोई लाजिम नहीं है। इंसान लगा रहे, कोशिश करता रहे, और उसमें एक नीयत ये भी हो, एक चार्ट बना है, कोई गया तो उस अमल को अगले पूरा कर ले। थी तहज्जुद नहीं पढ़ सके अगले जवाल से पहले, दूसरे दिन पढ़ना था इस्तिग़फ़ार, दोनों में से कोई अमल हो गया या एक रहा, वो अगले दिन करें। तो नमाज़ों की कज़ा करते हैं, फ़राइज़ की कज़ा करते हैं, जो सालीन हैं इन अमल और वज़ाइफ़ की मामूलात की भी कज़ा करते हैं। भाई उस वक्त नहीं हो, अगले वक्त भाई मुराकबा रोते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वाला। तो ये इस्तिक़ामत ज़रूरी है, तरक्की इसी के साथ होती है। और यहाँ एक में ना बाज़ जगह, हर जगह ऐसा नहीं है, वो लोग जो दीन का काम करने वाले हैं, उलमाए किराम हैं, तुलबा हैं, दीन पढ़ने पढ़ाने वाले, वो आम तौर से अपने जाती मामूलात से बड़े दूर और पीछे रहते हैं। कैसे हैं? सब नहीं कहते इसकी क्या जरूरत है, हम दीन पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, सारा दिन तो हमारा नेकी में गुजर रहा है, इबादत में गुजर रहा है, फिर हमें इसकी क्या जरूरत है, हमें तहज्जुद की क्या जरूरत है, हमें इन चीजों की क्या जरूरत है। बात यह है कि जो दीन आज हम पढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये नेकी है, सारा दिन खैर ही खैर है, लेकिन सहाबा दुनियादारी करते थे, वो भी ये काम करते थे, लेकिन तहज्जुद उनकी कज़ा नहीं होती थी, वो भी पाबंदी की करते थे, दुआएं घंटों की होती थी। कराना सारा दिन है, बिल्कुल है, लेकिन कुछ खलवत का वक्त भी होना चाहिए, कुछ तन्हाई का वक्त भी होना चाहिए। दूसरों के लिए दीन की फिक्र करना, पढ़ना पढ़ाना बहुत अच्छा है, लेकिन अपने लिए जिक्र अज़कार खलवत और तन्हाई के मामूला। पहले सर ने फरमाया कि मेरे कुछ वक्त लगता था, खास फिक्र का वक्त था, तो हमें यह कि हम याद इलाही में वक्त गुजारें। तो रुजू इल्लाह का हमारा हर एक का होना चाहिए, ये इंतहाई जरूरी। इंसान जब बैत होता है, और हमारे सिलसिला आलिया नक्शबंदिया में जब बातचीत होती है, तो एक जुमला आता है, एक लफ्ज आता है निस्बत। भाई ये फलां साहब साहिब निस्बत हैं। एक चीज होती है, इसको कहते हैं नूर निस्बत। तो कई सालिकीन पूछते हैं नूर निस्बत क्या है। नूर निस्बत बड़ी नेमत है जो मांगनी चाहिए, अल्लाह हम सबको नूर निस्बत अता फरमा दीजिए। जितने इस वक्त यहाँ बैठे हैं, ऑनलाइन सुन रहे हैं, देख रहे हैं, दुआ है अल्लाह ताला हम सबको मौत से पहले पहले नूर निस्बत अता फरमा दे, आमीन कह दीजिए। ऑनलाइन को देख रहा हूँ तो भी आमीन कह दीजिए। ये रिकॉर्ड होके क्लिप आगे जाएगा इंशाल्लाह ताला, तो उनके लिए भी दुआ कर लेते हैं, अल्लाह ताला उनको भी नूर निस्बत अता फरमाए, हम सबको अल्लाह नूर निस्बत अता फरमाए। अब ये नूर निस्बत है क्या, ये बड़ी नूर निस्बत की तफसील में जाए बातें आ जाती है। मिसाल के तौर पर नूर निस्बत ऐसा नूर है कि अब अमल के बगैर नहीं आता, इल्म पर अमल के बगैर चैन नहीं आता, यानी आमाल सालिहा की तौफीक मिल जाए, नेक आमाल की तौफीक मिल जाए, मसनून दुआओं का एहतमाम हो जाए, बावजू रहने का शौक हो जाए, तवज्जो इल्लाह हो जाए, गुनाहों से बचने की फिक्र मुस्बत हो जाए, पक्की हो जाए, मुस्तकिल हो जाए, गुनाहों के मौके से बचना, गुनाहों से बचने की मुकम्मल फिक्र करना, यह भी इसमें शामिल है। एक अलामत यह कि इंसान को यह फिक्र लग जाए कि मेरा अल्लाह मुझसे राजी हो जाए, हर वक्त और हर हाल राजी करने की फिक्र है, यह भी नूर निस्बत की अलामत। जिसको यह फिक्र लग जाए, यह बंदा रातों को घोड़े बेच के नहीं सो सकता, ये फिक्र इसको जगाए रखेगी, आमाल पे लगाएगी। फिर साहिब निस्बत बंदे की एक बहुत खास पहचान, तवज्जो के साथ सुनिएगा, जिसका रुजू इल्लाह खुशी में भी हो और गम में भी हो। कोई खुशी मिले तो अल्लाह का कुर्ब मिल, कोई खुशी मिले तो अल्लाह का, अल्लाह के करीब होने का वो जरिया बन जाए। साहिब निस्बत को जब कोई खुशी मिले तो अल्लाह खुशी बन जाए, और कोई गम पहुंचे तो गम अल्लाह के करीब होने का जरिया बन जाए। कैफियत जब आ जाए ना कि खुशी भी हमें अल्लाह के करीब करे और
गम भी अल्लाह के करीब करे, ये बड़ी बेहतरीन कहते थे। अल्लाह ताला हम फरमाए। वैसे एक और बात, खुशी के में जो कुर्ब मिलता है वो थोड़ा होता है, गम परेशानी में जो कुर्ब मिलता है और ज्यादा होता है। खुशियां सुलाती हैं और गम जगाते हैं, ये पक्का उसूल है। खुशियां सुला देती हैं और गम जगाते हैं। खुशियों में इंसान इतनी हिम्मत और मेहनत नहीं करता जितना गम के आलम में मेहनत कर रहा होता। इंसान जब बैत होता है, जिक्र अस्कार करता है, अजगार, इंसान जब बैत होता है, अजगार और अशगाल, अभी आपको बताया दोनों में क्या फर्क। अजगार, अजगार और अशगाल जब ये कर रहा होता है, फिर इसको कैफियत मिलती हैं। इसका सीना एक लज्जत के साथ भरा हुआ होता है, एक अजीब सरशारी की कैफियत होती है जो अल्फाज से बयान कोई कर ही नहीं सकता, किसी सूरत नहीं कर सकता कि कल्ब की क्या कैफियत होती है, दिल के मज़े क्या होते हैं। देखें, हमें ज़ुबानों के मज़े लगे हुए हैं, आँखों के नामहरम को देखना या आँख का मज़ा, ज़ुबान से नामहरम से बात करना ज़ुबान का मज़ा, या चॉकलेट खाने का मज़ा ज़ुबान का मज़ा, ये मछली वाले बैठे इनकी मछली खाओ तो ज़ुबान का मज़ा, ये सारी चीज़ें हमें ये लज्जतें लगी हुई हैं। दिल की लज्जत जब लग गई ना, वो इन सारी लज्जतों से ज़्यादा आगे की होती है। जब इंसान इस रास्ते में चलता है तो दिल की लज्जतें लग जाती हैं, फिर कैफियत आती हैं। इंसान जब जिक्र करता है, मुराकबे में बैठता है, खूब उसको अजीब वारदात होती है, हालात उसकी ऐसे होते हैं, बड़ी मज़े की ज़िंदगी होती है, इंसान बड़ा खुश होता है, वाह जी वाह, मैं मुराकबा करता हूँ, मुझे मज़ा आ रहा है, लज्जत मिल रही है, ताल्लुक़ अल्लाह के साथ बढ़ रहा है, शौक़ में रगबत में और आगे बढ़ता है। फिर कभी क्या होता है, अचानक से सारी कैफियत सलब हो जाती हैं, फिर बंदा परेशान होता है, पता नहीं अल्लाह नाराज़ हो गए हैं, क्या हो गया है, अब मैं मुराकबा करता हूँ कोई फ़ायदा ही महसूस नहीं होता, हजरत पहले मुराकबा करता था, बड़ी दस यूं बैठा दो लम्हे में चंद मिनटों में ऐसा ताल्लुक़ जुड़ता था, अब बैठूँ घंटा भी बैठूँ तो इधर उधर के ख्यालात, बुरे ख्यालात आ रहे हैं, ताल्लुक़ नहीं हो रहा, या पहले मैं नमाज़ पढ़ता था ताल्लुक़ बन जाता था, नमाज़ में कैफियत और हलावत महसूस होती थी, अब नहीं हो रही, बाकी अमाल के अंदर भी। तो ये क्या है, वल्लाहु यक़बिज़ु व यबसुतु व इलैहि तुरजऊन, अल्लाह ताला कभी कब्ज़ कर लेते हैं कैफियत को और कभी खोल के दे देते हैं, दिल खोल के बंदा जम मजा आ रहा था, एक सुई मिल रही होती है, और कभी अल्लाह ताला खींच लेते। अब इनमें समझने वाली कई बातें हैं। कोई भी बंदा हो, जब वो अजकार और अशगाल कर रहा है तो कब्ज और बस्त दोनों कैफियत मिलती रहेंगी। हाँ, एक स्टेज पे बंदा जब पहुंच जाता है जिक्र कर करके वहां जाके ये कैफियत का कब्ज होना कम हो जाता है, लेकिन बहरहाल ये जिंदगी भर चीजें चल रही होती हैं, तो ये इस रास्ते का ये हिस्सा है। एक बात तो इसको ये समझने की जरूरत, परेशान नहीं होना। नंबर दो, हमने अब्दुल लुत्फ बनना है या अब्दुल लतीफ, बताएं जी। लुत्फ का मतलब मजा, तो हमने मजे का बंदा बनना या लतीफ का बंदा बनना है। लतीफ अल्लाह ताला का नाम है, लुत्फ जायका और मजा, तो हम मजे के बंदे हैं या अल्लाह के बंदे हैं, लतीफ के बंदे हैं ना, तो हमने अब्दुल लुत्फ नहीं बनना, हमने अब्दुल लतीफ ही रहना है। तो कैफियत मिले तो इबादत करनी है, कैफियत ना मिले तो इबादत करनी, दोनों सूरतों में हमने रबी की इबादत करनी है, कोई और काम नहीं। जब इंसान को कैफियत मिल रही होती है और ये इबादत कर रहा होता है तो इसके अंदर नफ्स की लज्जत, अंदर के मजे शामिल हो जाते हैं, और जब कैफियत नहीं मिलती और फिर ये इबादत कर रहा होता है तो अंदर से तो कोई तकाजा नहीं होता, नफ्स की लज्जत की कोई कैफियत नहीं होती, तब पता लगता है ये बंदा वाकईतन खरा है, अल्लाह के लिए कर रहा है, ये कैफियत के लिए नहीं कर रहा। ये कैफियत क्या है, कैफियत महमूद है, मकसूद नहीं। मिल जाए तो बहुत अच्छा, ना मिले तो कोई बात नहीं। अमल मकसूद है, कैफियत मकसूद नहीं है। फिर ये कैफियत इख्तियारी नहीं है। जब इंसान मुराकबे बैठा, कैफियत आ गई, इसकी मर्जी से आई, इसका इख्तियार था ना, अभी मुराकबे बैठे कैफियत नहीं आ रही तो इख्तियार तो इसके लिए आता है, लेकिन उसका कोई इख्तियार ही नहीं। अमल करना इसका इख्तियार है,
अमल इसके लिए इख्तियार के अंदर आता है। तो हम क्या करें, हम जो हमारे इख्तियार में हम वो करते चले जाए, जो हमारे इख्तियार में नहीं है ना उसकी कोई पूछो नहीं है और ना उसके लिए परेशान होना है, नहीं आ रही कैफियत ना हमने लगे रहने। अल्लाह हम तेरे लिए इबादत करते हैं, हमने करते रहने, अल्लाह अता फरमा दीजिए, मेहरबानी फरमा दीजिए, लेकिन नहीं आ रही तो इबादत फिर भी करनी है। फिर अल्लाह भी देखते हैं खरे और खोटे की पहचान। फिर जब कैफियत हो रही है, आ रही होती है, तो बाद मरतबा इबादत का सवाब कम मिलता है। जब नहीं आ रही होती है, फिर भी इंसान जिक्र मुराकबे में लगा हुआ, इबादत में लगा हुआ, तो अजर डबल हो जाता है। इसके अंदर तो कोई लज्जत लज्जत नफसानी लज्जत का कोई शायबा ही नहीं रहता। तो फर्ज लगे तो इसमें बात है, उसको कभी धूप मिलेगी, कभी छांव, कभी बारिश मिलेगी। अगर हर वक्त बारिश होती रहे तो खराब हो जाएगा। तो ये हालात का आना जाना बदलना वो के लिए तो कैफियत के हवाले से ये बातें बुनियादी तौर पर समझने की। ताहम मुरीद है, इबादत कर रहा है, मुराकबे कर रहा है, जिक्र कर रहा है, लगा हुआ है, अब इसका कब्ज की कैफियत सलब से निकलने के लिए मुरीद अब क्या करे, कब्ज में आ गया। अब तो दो ही तरीके हैं निकलने के, दो ही रास्ते हैं। पहला रास्ता इस्तिग़फ़ार और तौबा का रास्ता, अल्लाह से माफ़ी मांगे, या अल्लाह मुझसे गलती हो गई, कोताही हो गई, मैं किसी अजवाइश में आ गया, मेरी गुनाह की वजह से हो गया, बस अल्लाह मुझे माफ़ कर दीजिए। कसरत इस्तिग़फ़ार तौबा अल्लाह से माफ़ी मांगते रहना एक रास्ता तो ये है, और दूसरा शेख को बताना और शेख की तवज्जोहात लेना, शेख की मजलिस में मुराकबा करना, शेख से कल्बी तवज्जोहात लेना, इससे वो कैफियत ख़त्म हो जाती है। तो हमारे यहाँ सिलसिले में यही है मशाइख के यहाँ कि अगर किसी की कैफियत में फ़र्क आ जाता है और शेख की मजलिस में जाते हैं और दिल को दिल के साथ रूहानी तौर पर जोड़ लेते हैं तो मामला हल हो जाता है। तो इंसान अगर कब्ज की कैफियत में हो तो दो तरीके निकलने के, तौबा इस्तिग़फ़ार और शेख की तवज्जोहात। बहुत सारी मसरात भी पूछती हैं कि जी हम तो शेख की खिदमत में नहीं आ सकती हैं, जिस तरह मर्द आ जाते हैं तो हम क्या करें। तो भाई वो पर्दे में रहते हुए जो काम उन्होंने करने हैं उसको वो करें, और मौका मिले तो शेख की मजलिस में आने का तो उसको कोशिश करें, मौका नहीं मिल रहा मामूलात की पाबंदी करती रहें, अल्लाह ताला मेहरबानी फरमा देंगे। ना उम्मीदी कोई भी नहीं, अल्लाह बड़े मेहरबान और करीम और रहीम है। अब अगला टॉपिक जो है ना, अगला इसमें सवाल, कैफियत सल्ब क्यों होती हैं, कैफियत क्यों वापस ले ली जाती है, सल्ब क्यों होती है, इसकी वजूहत क्या है। देखिए आम तौर से आजकल सालिकीन ये शिकवा करते हैं कि आमाल में रगबत नहीं, नमाज में मज़ा नहीं, तिलावत को दिल नहीं करता, मुराकबे का दिल नहीं करता, दुआ मांगने का दिल नहीं करता। क्यों कैफियत ना हो तो ये चीज़ें आ जाती हैं कि भाई दिल ही नहीं करता, करें भी तो मज़ा नहीं आ रहा। तो कैफियत सल्ब होने की वजूहात क्या हैं, ये मल्टीपल रीजंस हैं, उनमें से चंद एक का इंशाल्लाह अभी हम जिक्र कर लेते हैं। कैफियत सल्ब होने की, कब्ज़ की कैफियत आ जाने की वजह, एक वजह तो ये है, सबसे पहली ना जिन्स की सोहबत, ना जिन्स की सोहबत, उसके साथ वक्त गुजारना ना जिन्स के साथ। नाजिन से मुराद गैर महरम नहीं, वो नौजवान बच्चे जिनकी अभी दाढ़ियाँ आई लड़के, वो नहीं, वो अलग सोबत का मामला है। नाजिन्स कैसे कहते हैं, नाजिन्स की सोबत क्या है, देखें जिस नहज पर, तरीके पर, जिस रास्ते पर आप जिंदगी गुजार रहे हैं, कोई और बंदा जो उस रास्ते से वाकिफ नहीं, दूर है, उसकी सोबत ये नाजिन्स की सोबत। एक आदमी सिलसिला किसी और सिलसिले में बैत हुआ, अभी जिक्र सुलूक की मेहनत कर रहा है, ये बातनी रास्ते पे, रूहानी रास्ते पे सफर शुरू कर चुका है, ये इस रास्ते का सालिक है, राही है, मुसाफिर है,
अब ये ऐसे लोगों के पास जाता है जो इन चीजों से बहुत दूर है, बिल्कुल दुनियादारी में पड़े हुए हैं, बिल्कुल और मामलात हैं। अब वो लोग नाजिंस की सोबत हैं, जन्नत की सोबत ये मुराद यहाँ पे नहीं है, नाजिंस के मुराद नहीं है। तो हम कोशिश करें कि भाई अपनी गैदरिंग ऐसी ही रखें जिस रास्ते पे हम चल रहे हैं, इसकी फिक्र पड़ेगी। ऐसे दोस्त जो और रास्तों पर हैं, और तरीकों पर हैं, जो रूहानियत के रास्ते की तरफ मुआविन नहीं बोले, नुकसान उनसे बचे। इसी तरह नाजिंस की सोहबत में ये इंटरनेट पे वक्त गुजारते हैं, सोशल मीडिया और जितने ये, जब सोशल मीडिया हम वक्त गुजार रहे हैं, यूट्यूब पे ऐसी जगहों पे, ये नाजिंस की सोहबत है कि रोज घंटा दो घंटा चार घंटा वहां गुजारा, अब वहां से जो कुछ ले रहे हैं अंदर उतर रहा है। जो सोशल मीडिया होगा, जो घंटों से उसको जिक्र अस्कार में लज्जत नहीं मिलनी। अब जनाब चार घंटे तीन घंटे तो सोशल मीडिया पे इधर उधर उल्टा कर दिए, फिर 10 मिनट का मुराकबा करते हैं, कहते हैं जी मजा नहीं आता। वो किधर से आएगा, वजह ही कोई नहीं है। 5 मिनट का वक्त मिले तो सोशल मीडिया खोल लेते, और जब 2 घंटे का भी वक्त होता है फारिग होते हैं तो 5 मिनट के लिए मुराकबा नहीं करते। तो ये सोशल मीडिया के ऊपर इधर उधर वक्त गुजारना, मैच है जी घंटों मैच देखना है। आजकल ये हमारा मैच देखना मुझे लगता है कयामत के दिन हमारे लिए हमारे खिलाफ हुज्जत बनेगा कि फलस्तीन में गजा में बेशुमार मुसलमान शहीद हो रहे हैं और हम यहां बड़े मजे से क्रिकेट मैच देख रहे हैं। हमें कोई ख्याल नहीं आ रहा, कोई एहसास नाम की चीज नहीं। भाई देखना भी हो तो कोई अमन का हाल तो हो, कोई ऐसा मौका तो, हमें तो परवाह ही कोई नहीं। कल मैं बैठा हुआ था किसी जगह पे शाह जमाल में, फैसल फूड कैनर, फैसल बड़े अच्छा उनसे ताल्लुक, फैसल साहब से अच्छे से अच्छा जनाब, उन्होंने खाना खिलाया, वाले साहब भी थे, भी खाना खाया। उन्होंने ना सामान लेके कैन फूड लेके अल्हम्दुलिल्लाह रवाना कर दिए हैं फलस्तीन तरफ, उसकी तफसील मैं आखिर में इंशाल्लाह बताता हूँ। तो वहाँ स्क्रीन लगा हुआ था, एक उस वक्त उस पर फ्लाइट आई और पीछे वो दिखाया था पाकिस्तान ने कोई कल कोई वो किया है गौरी वेपन लॉन्चिंग पैड का कुछ था कि कामयाब तजुर्बा हुआ है। मुझे जो याद आ रहा ना जुमला वो यही है कि कामयाब तजुर्बा हुआ है वेपन को ले जाने वाला, वो लॉन्चिंग पैड है गौरी के नाम से। बस वो उसी पर मेरी नज़र पड़ी थी, तो वहीं सब बैठे हुए थे, तो मैंने कहा आज गजा के किसी मुसलमान को ये खबर मिले कि पाकिस्तान ने का कामयाब तजुर्बा ऐन उस है जब हमारे ऊपर दुश्मन का मिजाइल पड़ रहे हैं, बताएं पाकिस्तान के लिए दिल से दुआ देंगे या क्या करेंगे। सच्ची कैफियत पे गौर करके देखें, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से क्या उम्मीद हुई। अब ऐन ऐसे मौके के ऊपर कि जब वहां दुश्मन के मिसाइल बरस रहे हैं, मुसलमान शहीद हो रहे हैं, उन्हें पता लगेगा जी पाकिस्तान ने जो है ना गौरी का एक लॉन्चिंग पैड मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया है, तो उनकी कैफियत क्या होगी। और जिन्होंने ये किया तो कयामत के दिन वो अल्लाह को कैसे किस तरह जवाब देंगे। इस वक्त तो मौका है कि पूरी दुनिया के मुसलमान हुक्मरान एक और नेक होकर इस मसले को हल करने के लिए आगे बढ़े, अल्लाह की मदद आएगी, मसले हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला हमें सही समझ अता फरमाए। बहरहाल हमारी क्या बात हो रही थी, नाजिंस की सोहबत। एक तालिबे इल्म थे सहारनपुर के, वो मदरसे से बाहर निकले तो जनाब उनको पंडित नजर आए कुछ, अब आधे नंगे जिस्म थे उनके, वो उनको देखने लगा, देखता रहा और काफ़ी देर देखने के बाद वो कुछ कहीं जा रहे थे, कुछ कर रहे थे, जो भी उनकी रियाजत वगैरह होती है। अब ये जब वापस जब आया तो पानी तौर पर खाली कैफिया सल्ब,
अब यह आया हजरत शेख उल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह के पास कि हजरत मेरा तो अंदर सब छिन चुका, मैं खाली हो चुका। तो तहकीक में मालूम हुआ कि इन पंडितों को देखकर और की बुराइयों को चीजों को देखकर उनके अमाल तो अंदर से सीना छीन लिया, जो कुछ था अल्लाह ने कैफियत वापस ले ली। हजरत अब क्या करूं? उन्होंने कहा आप रायपुर जाएं, हजरत शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में 3 दिन वहां रहें। वहां गए, हजरत को अर्ज किया, हजरत ने तवज्जोहात दी, 3 दिन अपने पास रखा, फिर उस कैफियत वो उस तालिबे की कैफियत वापस आ गई। हम में से बहुत से लोगों को कैफियत का वजह क्या है, क्योंकि हमने कभी इस कैफियत को चखा ही, हमें पता ही नहीं। ये तो जो बैत होते हैं और अजगार करते हैं, काल जब बढ़ते हैं असबाब उनके स्टेज स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं, ये उनको मिलती हैं, आम तो पता ही नहीं, अंदर तो उन्हें समझ ही नहीं होती है क्या। जब इंसान इस रास्ते पर चाहे तो उसे कैफियत मिली है, तो फिर रोता है, फिर वापस हासिल करने की कोशिश करता है, अल्लाह ताला भी फरमा देते हैं। अब जिनको ये कैफियत नहीं मिली उनको समझाने का है नहीं, दो मिसालें दे देता हूं, जो बालिग हैं वो समझ जाएंगे, जो ना बालिग हैं उनको फिर भी समझ नहीं आएगी। बुलूगत के जो मजे और जायके और कैफियत हैं, शादी के बाद बालिग होने की वजह से जो जायका लज्जत और कैफियत इंसान को मिलती है बीवी के पास जाने से, किसी 3 साल के बच्चे को 6 साल के बच्चे को समझाएं क्या समझ जाएगा? जब बालिग होगा तो खुद ही समझ आ जाएगी, समझाना चाहें तो कोई अल्फाज नहीं। तो तरीकत के अंदर हम नाबालिग हैं, शरीयत में हम बालिग हो चुके हैं, लेकिन तरीकत के अंदर हम नाबालिग हैं। किसी ने पूछा कि हजरत बालिग कब होता है? उन्होंने कहा भाई तरीकत का बालिग या शरीयत का बालिग? बड़ा अजीब बीच में से नुक्ता निकाला, भाई शरीयत का बालिग या तरीकत का बालिग? उनका दोनों बता दें। फरमाया कि तरीकत का बालिग का दोनों बता दें। फरमाया कि शरीयत का बालिग तब होता है जब इसके जिस्म से मनी बाहर निकल आए, और तरीकत का बालिग ये तब होता है जब ये अपनी मैं से बाहर निकल आए, अंदर की मैं खत्म हो जाए। तो हमें तो पता ही कुछ नहीं है, तो इन कैफियत को तो वही पता करेगा जो इस रास्ते का राही होगा, चालिक होगा। इसी तरह बहुत सारे आमीन काले अमल करने वाले और इस तरह के लोग, इन लोगों की सोहबत ना जिन्स की सोहबत है। हाँ, कोई अल्लाह वाला खौफ खुदा वाला आमिल हो तो वो अपनी जगह ठीक है। तो कैफियत सल्ब होने की वजूहात में सबसे पहली जो वजह बताई वो है ना जिन्स की सोहबत। दूसरी बहुत बड़ी वजह कैफियत के सल्ब हो जाने की वो है मुश्तबा गिजा। गिजा जो हम खा रहे हैं वो पाकीज़ा पूरी नहीं है, हलाल नहीं है, उसके अंदर कहीं कहीं कोई गड़बड़ है, हराम या मुश्तबा कोई चीज़ शामिल है। तो दूसरी वजह क्या है? गिजा का पाकीज़ा ना होना, उसके अंदर कहीं कोई खराबी होना। याद रखें नेक आमाल कब होंगे? जब हम पाकीज़ा गिज़ा खाएंगे। कुलू मिन तय्यिबात वअमलू सालिहा, ये तरतीब है। पाकीज़ा अंदर जाएगा, नेक आमाल बाहर आएंगे, जैसा अंदर डालेंगे वैसा बाहर निकलेगा। और हराम माल मुश्तबे माल का नुकसान क्या है? हजरत हाफिज़ुल फ़िक़ार अहमद नक़्शबंदी दामत बरकातुहु अलैह हजरत ही फरमाते हैं कि जिस्म का जो टिश्यू हराम गिज़ा से बनेगा उसको गुनाह किए बगैर चैन नहीं आएगा, अंदर गुदगुदी होती रहेगी, वो गुनाह किए बगैर चैन नहीं आ सकता उसको। अल्हम्दुलिल्लाह कहीं घरों पे बार दफा खाने का मौका मिलता है, किसी की दावत पे चले गए तो वहां पता लगता है जी आज इन्होंने इतनी बार सूरह यासीन की तिलावत की, खाना खाते हुए आज ये किया आज वो किया। जो पाकीज़ा औरतें होती हैं घरों में अपनी औलाद की अच्छी तरबियत के लिए, उनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए वो जिक्र अस्कार के साथ तिलावत कुरान पाक के साथ खाना बनाती हैं, उसके अनवारात होते हैं, बावजू पकाती हैं। सहाबियात की भी यही तरतीब थी। तो जब खाने में नूर होता है तो जिस्म के अंदर भी नूर आता है। एक बुजुर्ग थे, नन्हे मियाँ कहलाते थे,
वो दारुल देवबंद के असातिज़ा किराम की साल में एक दावत करते थे। इकोनॉमिकली बड़े कमज़ोर थे, गरीब थे, और घास बेच के वो सेल करते थे, उससे कुछ पैसे आते थे। साल में एक दफ़ा दावत करते थे, और वो दावत क्या होती थी, कोई मुरगन गजाएँ और छः आइटम नहीं होती थी, 12 आइटमें रखी हुई। चावल बड़ी मुश्किल से एक साल में थोड़े थोड़े करके पैसे जमा करते और सादा से चावल बना के आगे रख देते, ये दावत होती थी। दारुलूम के असातिज़ा किराम ये फरमाते हैं कि हमें सारा साल उस दावत का इंतज़ार रहता, क्यों कि जिस दिन हम वो खाना खाकर आते 40 दिन तक अपने नमाजों के अंदर हुजूरी और कैफियत महसूस करते, कितना पाकीज़ा खाना होगा। तो हलाल ग़िज़ा और जिक्र अज़कार के साथ बनी हुई रोटी खाना, उसकी रूहानियत ही कुछ और है। अब हलाल ग़िज़ा में एक तो यह है कि आमदनी हलाल हो, कमाई पाकीज़ा और हलाल हो। दूसरे नंबर पे उस पाकीज़ा और हलाल से खरीदी गई जो चीज़ है वो भी हलाल और पाकीज़ा हो। कई मल्टीनेशनल कंपनीज की ऐसी चीज़ें हैं जो हराम है, हम खा रहे हैं, हमने तो अपने पेट को ट्रैश कैन बनाया हुआ है, सारा कचरा अंदर। वैसे सूफी कहलाने की कोशिश करते हैं तो वो तो फिर कैफियत ख़राब हो ही जाएंगी। औलाद को हलाल खिलाइए, बुढ़ापे में सुकून पाइए, और औलाद अगर हराम खाएगी, हम रिश्वत का, चोरी का, सूद का हराम माल अपनी औलाद को देंगे तो दुख सहने पड़ने, कोई वजह नहीं है कि गम ना मिले। पहले ज़माने में ऐसी औरतें थीं जो अपने खाविंद को ये कहती थी कि थोड़ा सही लेकिन पाकीज़ा और हलाल हो। आज ऐसी औरतें कहीं कहीं होती हैं, वह आना चाहिए, हराम हो, हलाल, झूठ हो, सूद हो, रिश्वत हो, कोई नहीं, आना चाहिए, उसके नुकसान आप उठा रहे हैं। तो दो बातें हो गई जी कैफियत सल्ब होने की वजूहात में से, पहली बात नाजिंस की सोहबत, और दूसरी बात जो हम खा रहे हैं उस पर गौर करने की ज़रूरत है कि हराम तो नहीं है, मुश्तबे तो नहीं है, तो मोहतात रहना चाहिए। तीसरी चीज़ गुनाह, बहुत सारे गुनाह, इन गुनाहों की वजह से कैफियत सल्ब हो जाती हैं, किसी भी गुनाह की वजह से हो सकती हैं, और वो गुनाह ख़ास तौर से जो हम रोज़ कर रहे हो, पाबंदी से कर रहे हो, या वो गुनाह ख़ास तौर से जिसको करते हुए हम गुनाह ही ना समझ रहे हो, या वो गुनाह जिसको करते हुए हम हल्का समझ रहे हो, इजी ले रहे हो, तो इन गुनाहों की वजह से भी कैफियत सल्ब हो जाती हैं। अच्छा, एक और चीज़ भी सालकीन बहुत पूछते हैं कि जी वसवसे बड़े आते हैं, तो यहां समझ लें गुनाह अलग चीज है, वसवसा अलग चीज है। गुनाह उसको कहते हैं जो आप अपने इख्तियार से कर रहे हैं, वसवसा तो इख्तियार में है ही नहीं, खुद ही आ जाता है। वसवसा अगर आए तो इंसान क्या करे, इसके ऊपर पूरा एक बयान है, वसाविस का इलाज, वसाविस का इलाज हमारे यूट्यूब के चैनल पर मौजूद है, वहां से देख लें, पूरी इसकी तफसील है। तो वसवसे आने से परेशान नहीं होना, अपने काम में लगे रहे, अपनी फिक्र को सीधा रखें। इंसान बाजार में जा रहा है ना, इधर आवाज़ लगा रही है पटूरे, कोई आवाज़ लगा रहा है पटूरे ले लो, उधर कोई सब्जी बेच रहा है, उधर कोई और चीज़ बेच रहा है, उधर कोई और शोर शराबा लगा हुआ, हर बंदा अपनी अपनी, कितनी आवाज़ें आ रही होती हैं, बाजार से गुजरें कितनी आवाज़ें आ रही होती हैं, जिस बंदे जाना तो उन आवाज़ों पर कान ही नहीं धरता, आती रहे मैंने अपने उधर जाना। तो ये बाजार का शोर, इनसे परेशान नहीं होना, और ये इनका आना गुना नहीं है। हाँ, इनका लाना, ये आए हुए तो जमा कर दिमाग में लज्जत महसूस करना, उनको सोचना, ऊपर बिल्डिंग्स बनाना दिमाग के अंदर, ये बातें गलत हैं। तो फकत वसाविस का आना क्या है, आ जाए, छोड़ दें अपने काम पे लगे। तो मासियत यानी गुना ये गैर इख्तियारी चीज़ नहीं, इख्तियारी है, और वसवसे ये गैर इख्तियारी, इस पर इंशाल्लाह पकड़ नहीं है। अब गुनाहों को छोड़ने के तरीके पे भी बात हो जाए, हम गुनाह कैसे छोड़ें। तमाम गुनाहों को छोड़ने का एक आसान सा तरीका कुरान मजीद की एक आयत है, अलम यअलम बिअन्नल्लाह यरा, क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह देख रहा है। गुनाहों को छोड़ने के तरीके में कई तरीके इंशाल्लाह भी जिक्र करते हैं, जितना वक्त है 16 मिनट रह गए। सबसे पहले तो हम ये समझें कि हम गुनाह छोड़ सकते हैं,
हम में से हर एक गुनाह छोड़ सकता है। बाद लोग कहते हैं गुनाह छूट ही नहीं सकता, ये बात गलत है। दूसरे नंबर इरादा करें कि मुझे गुनाह छोड़ना है और इंशाल्लाह अल्लाह की मदद से मैं छोड़ दूंगा। जब ये इरादे हो गए ना और ये सोच लिया कि हाँ मैं ये कर सकता हूं, तो फिर अगले कदम, पहला कदम क्या है, तमाम गुनाहों को छोड़ने के लिए पहला कदम, इंसान ये सोचे अल्लाह मुझे देखा है, अलम यालम बि अन्नल्लाह यरा, क्या ये नहीं जानते कि अल्लाह, अब बार बार ये ख्याल लाए कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरा अल्लाह, अगर ये गुनाह करता है ना तो गुनाह करते हुए भी यही सोचे कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, तो कहेंगे इसे गुनाह तो नहीं छूट रहा, नहीं अभी नहीं छूट रहा। जब ये ख्याल होगा ना कि बार बार, तो शुरू में चूंकि गुनाह का मजबूत इरादा होता है और आदत बनी होती है, लेकिन साथ साथ ये अगर सोचता रहे तो यही सोच बिल आखिर बरकत आएगी और ये गुनाह छोड़ना इसके लिए आसान हो जाएगा। तो गुनाहों को छोड़ने में इरादा कर ले और उसके बाद पहली बात ये सोचें कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। गुनाह करते हुए भी ये ख्याल अगर हमारे पास है तो ये गुनाह नहीं है, ये ख्याल कि जी गुनाह करते हुए मैं सोचूं अल्लाह ताला की इसमें वो हो जाएगी, क्या कहते हैं, तो भाई बड़ी बुरी बात है, अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी, नहीं आप अपना इलाज कर रहे हैं, दवाई है ये ख्याल इतनी बरकत वाला है कि आप अभी गुनाह के करते हुए सोच भी रहे तो इंशाल्लाह अल्लाह निकाल देंगे इस गुनाह से। पहली बात, गुनाह अगर छोड़ना चाहते हैं तो पहला इलाज। दूसरा इलाज, अपने आप को कभी बेकसूर ना समझें, पता नहीं मुझसे क्या हो गया, पता नहीं क्या हो गया, अपने आप को कसूरवार समझना है। जो ये कहते ना पता नहीं हाल क्यों आ गया, परेशानी क्यों आ गई, मैं तो बड़ा नेक हूं ठीक हूं, ये काम कभी नहीं करना, अपने आप को जरूर कसूरवार समझना है और अल्लाह से अपनी कोताहियों की, खताओं की माफी मांगनी है। दो बातें होंगी। नंबर तीन, झूठ बोलने से कैसे बचे, दोनों जनरल बातें आ गई थी, अब जरा एक दो गुना ऐसे जो पॉइंट आउट करके, झूठ बोलना इससे कैसे बचे। सबसे पहले तो हम ये मान लें कि हम झूठ बोलते हैं, हम तो यही नहीं मानते, हम तो कहते हैं हम बड़े सच्चे, और अगर ये पता करना होगा हम कितना झूठ बोलते हैं, तो तीन दिन के लिए अपने दोनों कानों को अपनी जुबान से निकले हुए अल्फाज पे लगा दें, जो बात खिलाफ वाकया निकले जरा एक निशान किसी जगह पे लगा लें, फिर देखें तीन दिन में कितनी जगह निशान लगे। कितना झूठ तो हम अपने घर में अपनी औलादों से बोलते हैं, बाहर छोड़ें अपनी सगी औलादों से बोलते हैं, अपने माँ बाप से बोलते हैं, अपने घर में कितना झूठ हम रोज बोल रहे होते हैं, चेक कर लें, दूध का दूध पानी का पानी, तीन दिन चेक कर लें, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अच्छा जी, झूठ कैसे छोड़ें, ये नफ्सियाती तौर पर समझने के लिए एक बात है। हदीस के अंदर आता है इंसान जब झूठ बोलता है इसके मुंह से बदबू निकलती है, फरिश्ते दूर चले जाते हैं, जैसे री निकले हवा खारिज हो तो बदबू आती है, तो इसी तरह इंसान जब झूठ बोलता है ना तो आप समझें कि यहां से ऐसी बदबूदार हवा आई जो फरिश्तों ने सुनी और सूंघी और दूर चले गए। अब इलाज क्या है इसमें, इस हदीस को सुनने के बाद अब इलाज इसका यह है कि ये सोचे कि जिस तरह फरिश्ते अभी दूर चले गए ना, कल कयामत के दिन ये मेरे इस झूठ पे गवाह होंगे, दिन में इतनी मर्तबा मैंने झूठ बोला, इतनी दफा मैंने फरिश्तों को अपना गवाह बना लिया, मेरा क्या बनेगा कयामत के दिन। जब बार बार ये सोचेंगे ना तो झूठ बोलना खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। गुस्से से बचने का आसान तरीका, भाई पहले तो इरादा करेंगे मुझे बचना है, फिर इसका नफ्सियाती इलाज भी लेना है, बड़ा प्यारा और आसान। जब किसी पे गुस्सा आए फौरन ये सोच के माफ कर दें कि आज इसको मैं माफ कर दूंगा, अल्लाह ताला मुझे कयामत के दिन माफ कर दे, मेरे पास इख्तियार है, मैं भी गुस्सा करके बदला ले लूं, गुस्सा कर लूं, इंतकाम ले लूं, उसको कुछ कर दूं, या मेरे पास ये वाला इख्तियार भी है कि मैं गुस्से पे कंट्रोल करके माफ कर दूं, अल्लाह से अपनी माफी ले लूं, तो ये भी सौदा हो सकता है मेरा अल्लाह ताला से, या अल्लाह इसे मैंने माफ किया, अल्लाह तू मुझे माफ कर। तो गुस्से को दूर करने के लिए कि इंसान ये सोचे कि अगर मैंने इसके गुस्से को बर्दाश्त कर लिया अल्लाह मुझे माफ फरमा देंगे, मैं इसे माफ करूं अल्लाह मुझे माफ कर देंगे। बदगुमानी तो हमारे अंदर ऐसी सिरायत कर गई है कि
अगर हमारे पास कोई ऐसा टेस्ट होता है जैसे ब्लड टेस्ट कराते हैं तो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आती हैं, अगर हम रूहानी तौर पे कोई टेस्ट हो तो बदगुमानी तो हम सब के खून में चली गई। अपने गुनाहों का यकीन होता है, अपने आप से बदगुमानी समझ रहे होते हैं, दूसरों के गुनाहों के बारे में फकत शक होता है, उनसे बदगुमान हो जाते हैं। इसका इलाज क्या है? इंसान खुद गौर करे कि मैं क्या हूं, मुझे अपने गुनाहों का यकीन, अपने से बदगुमान मैं नहीं हो रहा, अपने को बुरा नहीं कह रहा, उसके गुनाह का तो मुझे इतना पता नहीं, कोई जरा सा अंदाजा ही हुआ है, शक ही हुआ और मैं उससे बदगुमान हो गया तो मैं खुद बहुत बुरा हूं। तो बदगुमानी से बचने के लिए सोचे कि भाई जिससे मैं बदगुमान हो रहा हूं उसके गुनाहों का मुझे यकीन नहीं है, ख्याल ये शक है, और अब मुझे अपने गुनाहों के बारे में यकीन है, तो बदगुमान मुझे होना है तो अपने बारे में हूं जिसका मुझे यकीन है। और इसी के अंदर ये बात समझने वाली है, अल्लाह ताला जिससे मोहब्बत करते हैं ना उसको अपने गुनाह अपनी गलतियां नजर आती हैं, देखें मैं आपके सीने को देख रहा हूं, मुझे इस वक्त मेरा सीना नजर नहीं आ रहा, मैं आपके सीने को देख रहा हूं, अब मैंने अपने सीने को देखना, मुझे अपना सीना नजर आ रहा है, इस वक्त मुझे आपके सीने नजर नहीं आ रहे। अगर मैं आपके गुनाहों को देखूंगा मुझे अपने नजर नहीं आएंगे, अपने को देखूंगा तो आपके नजर नहीं आएंगे, ये सीधा सा उसूल है। और जिसके लिए अल्लाह ये मामला आसान कर दें कि उसे अपने ऐब नजर आए, ये अल्लाह ताला की रहमत और मोहब्बत की दलील है। और एक दफा जब अपने गुनाह नजर आने लग जाते हैं तो वे लंबी कतार नजर आती है कि मैं तो बहुत ही गुनाहगार हूं। अच्छा जी, बदनजरी से बचने का गुनाह, इसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह 8-10 बयानात हैं हया और पाकदामनी के ऊपर, वो भी यूट्यूब चैनल पर मौजूद हैं, वहां से उनको सुने। लेकिन एक मोटा मोटा सा कुलिया, बदनजरी से बचने के लिए क्या तरीका है? एक आदमी गैर महरम से अपनी नज़र की हिफाजत नहीं कर पा रहा तो वो ये सोचे कि अल्लाह ताला ने मुझे नेमत दी है आंखों की, ये मेरे पास अमानत है। क्या है? अमानत। अगर मैंने इस अमानत में खयानत कर दी तो ज्यादा से ज्यादा जिंदगी में 150 साल ही कर सकता हूं, मौत के बाद तो नहीं कर सकता। अगर मैंने जिंदगी में खयानत कर दी तो मुझे कयामत के दिन अंधा खड़ा किया जाएगा, वो अकेला दिन 50,000 साल का, जहन्नम में आग में सुइयां पिघो डाली जाएंगी, जहन्नम के अंदर आंखों में आग डाली जाएगी, शीशी इस तरह की चीजें डाली जाएंगी। तो चंद लम्हों की थोड़ी सी देर की बदनजरी, नुकसान बहुत बड़ा कि अमानत में खयानत की। और ये सोचे कि आज अगर मैं अमानत में खयानत करूंगा और मुझे कयामत के दिन अंधा खड़ा कर दिया गया तो कयामत के दिन मैं नबी अलैहिस्सलाम के मुबारक चेहरे को कैसे देखूंगा, मैं तो महरूम रह जाऊंगा। तो इस तरीके से ये अपना इलाज करे। हमारे यहाँ सुलूक में एक बहुत बड़ा गुनाह है जिसमें अक्सर लोग जो है ना वो मुब्तला हो जाते हैं, वो है तकब्बुर, अपने आप को बड़ा समझना, मैं उजूब, ये चीज़ें आ जाती हैं। जब इंसान को ये ख्याल आ जाए ना कि मेरी कोई ख़ता नहीं, मैं कुछ हूँ, ये तबाह हो गया। और ये इस लाइन में बहुत आ जाता है, थोड़ी सी कुर्बानी देते हैं, कई साल साथ चलते हैं, फिर कहते हैं मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया, ये मैं, ये तकब्बुर तबाह कर देता है। हदीस के अंदर आता है जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर है जन्नत में दाखिला नहीं। इस तकब्बुर से भी अपने आप को बचाना है, मिटाना है, तसव्वुफ है ही अपने आप को मिटाने का नाम। तो जो बैत भी है, जिक्र अस्कार भी कर रहे हैं और ऊपर से ये कहता है कि मैं कुर्बानियां भी दे रहा हूं, कई साल से मेहनत कर रहा हूं और उसके अंदर मैं है,
तो इसका ये मतलब है उसके अंदर तसव्वुफ नाम की कोई चीज नहीं है कि कयामत के दिन रद्दी की टोकरी में उठा के फेंक दिया जाएगा। तसव्वुफ में तो अपने आप को मिटाना है। एक मिसाल सुन लीजिए, एक शख्स बीमार था तो उसने सोचा मैं किसी से दुआ कराता हूँ, फिर खानकाह की तरफ बढ़ा वो कि चलो यहाँ कोई मिलेगा दुआ कराते हैं। तो देखा कि वहाँ से एक साहब आ रहे हैं, चेहरे पे दाढ़ी नूर, सर पे पगड़ी, उनका चलो इससे दुआ कराता हूँ, कोई नेक आदमी मिल गया मुझे। अभी आगे आया ना, हजरत मैं बीमार हूँ, बस आपसे दुआ कराने के लिए आया था, दुआ कर दो। कहा मैं छोटा सा आदमी हूँ, बड़े पीछे आ रहे हैं, उनसे कराना। मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है, मैं बड़ों से दुआ कराऊंगा। वो आगे चले गए, पीछे से कोई और आ रहे थे, खानकाह में से कई लोग बाहर निकल रहे थे। तो मैं कहा हजरत आप ज़रा दुआ, अब ये तैयार है कि मैं बड़े से दुआ करवा रहा हूँ ना, तो कि जी वो मेरे लिए दुआ कर दें, मैं बीमार हूँ। मैंने कहा भाई मैं छोटा सा आम सा आदमी हूँ, पीछे मेरे बड़े आ रहे हैं, उनसे दुआ कराना। अभी आगे चल पड़ा, अच्छा मैं और बड़े आ रहे हैं, उनसे दुआ कराता हूँ। थोड़ी देर के बाद एक और बंदा आया, मैंने कहा हजरत मेरे लिए, तो बहुत बड़ा आदमी कोई आ रहा है, कभी मेरे लिए दुआ कर दें। मैं छोटा सा आदमी हूँ, पीछे बड़े आ रहे हैं, उनसे दुआ करना। अब पीछे चौथा आदमी था, तो अब वो करीब आया, उन्होंने कहा जो सबसे बड़े आ गए, इनसे मैंने अभी दुआ करानी है, हजरत मेरी दुआ कर दें, मैं बीमार हूँ तो अल्लाह ताला सेहत अता फरमाए, आप तो बड़े हैं सबसे बड़े हैं। कहा बड़ा नहीं नहीं मैं तो छोटा हूँ, बड़े तो आगे चले गए, वो जो गए थे ना आगे वो बड़े थे, मैं छोटा हूँ। तसव्वुफ तो ये, अगर बैत होगी इनकी मेहनत करके भी ये ख्यालात पैदा नहीं हो रहे और ये है कि मैं कुछ हूं, ये तकबर अगर है और ये उजब है या अनानियत है तो ये सारे का सारा मुंह पे मार दिया जाएगा, ये कबूल नहीं होगा। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। लाए जी जज़ाकअल्लाह, बड़ी देर से लाए हम। ना कश्मीरी चाय आपको पहले भी बहुत दफ़ा बता चुका हूँ, दुरूद शरीफ पढ़ते रहे इलाज है। और गले को साथ साथ टिको होती रहे ना, गर्म मिल जाता है तो आसानी रहती है, ना मिले तो खुश्की हो जाती है, खांसी के सामने। अच्छा जी, गुनाहों से बचने के लिए चंद आपने इलाज सुने, लेकिन एक फाइनल बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इलाज, जो कोई ऐसा बंदा हो ना वो कहते जी मुझे तो गुनाहों का कैंसर हो गया, टीबी हो गई, और मेरे तो फोर्थ स्टेज का कैंसर है गुनाहों का रूहानी तौर पर, और डॉक्टरों ने ला इलाज लिख दिया, अब कुछ नहीं रहा, नाउमीद भी हो गया, गुनाह नहीं छूट रहे। तो कोई बंदा इब्तदाई दर्जे का हो या इंतहाई दर्जे का गुनाहगार हो, छोड़ने के बाद छूट रहा, तो ये फिर फाइनल गोली या आखिरी इलाज है, और ये ऐसा तीर है जो बिल्कुल सीधा टारगेट पे जाके लगता है, ये मिस नहीं होता। सबसे पहली बात है कि हमें इरादा करने की ज़रूरत है कि हम वाकई गुनाह छोड़ना चाहते हैं, हमारे इरादे भी झूठे होते हैं, हम जुबान से कह रहे होते हैं कि हाँ हम गुनाह छोड़ना चाहते हैं, लेकिन दिल के अंदर गुनाहों की लज्जत को नहीं छोड़ना चाह रहे होते, हकीकी तौर पर नहीं छोड़ना चाह रहे होते। इसलिए फिर ये जो अमल बताए जाते हैं वो करते भी नहीं है। तहम ये अमल ऐसा मजबूत है कि आपका गुनाह छोड़ने का इरादा है या नहीं है, दिल के अंदर कैफियत कुछ भी है, ऐसी कैफियत क्यों ना हो, यकीन के साथ इस अमल को करें, करते चले जाएं, इंशाल्लाह गुनाह छूट जाएंगे। इसको कहते हैं जी मुराकबे मौत। एक तो हम रोज करते हैं ना वो अलग है, ये है मुराकबे मौत। क्या मतलब, आपको बिस्तर पर जब आए लाइट्स ऑफ करें, आंखों को बंद करें, ये ख्याल करें कि मलक आ रहे हैं, रूह निकालनी शुरू कर, ये रूह निकल तो निकल पाते, मुझे जकड़ा हुआ
निकाली गई, अगर किसी उंगली अचानक कट जाए तो कितनी तकलीफ होती है। क्या होता है कि वो रूह उस टुकड़े से निकल बाकी जिसे, तो इतनी सी जगह से रूह निकलने की तकलीफ इतनी हुई है, जब पूरे जिस्म से निकाली जा रही होगी तो क्या हाल होगा। और फिर गौर करें, अब मेरे घर वाले रो रहे हैं, अब जनाब लोगों को बुलाया जा रहा है, मुझे नहलाया जा रहा है, मुझे कफनाया जा रहा है, और फिर मुझे जनाजे भी ले गए, नमाज जनाजा हो गई, और अब मुझे कब्र में डाल दिया गया, सारे चले गए उनके जाने की मैं आवाज़ सुन रहा हूँ, अब कब्र में मैं हूँ और मेरे नेक मेरे आमाल हैं, मेरी तन्हाई है। फिर गुनाहों को याद करें कि मैं नमाज नहीं पढ़ता था इस वजह से सांप आ गया मुझे डसने के लिए, मैं सदका नहीं देता था इस वजह से जहन्नम की आग आ गई, और मैं लोगों के साथ अच्छा सलूक नहीं करता था तो मेरे साथ ये मामले शुरू हो गए और जहन्नम की आग अंदर मौजूद है, कब्र ने मुझे एक नज़र से ऐसे अंदर कर दिया और मैं तड़प रहा हूँ, चीख रहा हूँ, कोई सुनने वाला नहीं है, और इसी तरह क़्यामत के दिन तक मुझे हज़ारों साल यहाँ रहना है। अब जब मैं क़्यामत के दिन आ गया, अब मैं खड़ा हुआ हूँ, अब शर्मिंदा हूँ, पसीनों के गुनाहों के बकदर पसीनों में डूबा हुआ हुआ हूँ, सख्ती है क़्यामत के दिन की हौलनाकी है, हर बंदा परेशान है, नफसी नफसी का दौर चल रहा है, कोई किसी से नहीं पूछ रहा, हर आदमी अपनी अपनी फिक्र में लगा हुआ है। अब मेरे लिए मीज़ान कायम कर दी गई, मेरे आमाल रखे जा रहे हैं, और मेरी बीवी को, बच्चों को, मेरे मुरीद को, मेरे शागिर्दों को, मेरे साथियों को, मेरे भाइयों को, सबको पता लग रहा है कि मैं दुनिया में तो बड़ा नेक बनता था, आज मेरी हकीकत, अब मैं शर्मिंदगी से रुसवा हो रहा हूँ, मेरे लिए फैसला हो गया, डाल दो इसे जहन्नम में, फरिश्ते घसीट के लेके जा रहे हैं, मुझे जहन्नम में डाल दिया, अब मैं जहन्नम की आग में जल रहा हूँ और मुझे एक बहुत बड़ी मुद्दत तक यहाँ रहना पड़ेगा। तो इंसान ये वाला सीन पूरा चलाए शुरू से लेके आखिर तक, सुबह खुले तो क्या अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर, अल्लाह तेरी मेहरबानी, तूने मुझे एक दिन की मोहलत और दे दी, आज मैं तौबा करता हूँ, मैं ठीक हो जाऊँगा। तो कभी ये वाली कैसेट चलाए, कभी साइड चेंज कर दे, क्या कि मलकुल मौत आ रहे हैं, सैकड़ों फरिश्ते साथ हैं, मेरे लिए एजाज़ है, इकराम है, जन्नत की खुशबुएँ आ रही हैं, रूह ऐसे निकाली कि तकलीफ ही कोई ना हुई, पता ही कोई ना हुआ, घर वाले जनाब वो अपने उसी तरह बेचैन हैं, परेशान हैं, लेकिन मुझे कब्र में लाया गया, कब्र में नबी अलैहि सलाम का दीदार हुआ, कब्र को क़याम तहत देने का खोल दिया गया, जन्नत की जनाब नेमतें आ गई, ठंडी हवाएं आ रही है और कब्र मेरे लिए जन्नत का बाग बना हुआ है और मैं इंजॉय कर रहा हूँ, क़यामत का दिन आ गया और क़यामत के दिन मुझे अर्श का साया मिल गया, लोग परेशान हैं, मैं नेकियां करता था, मैं खा रहा हूँ, पी रहा हूँ, मज़े से हूँ, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शफ़ात मुझे मिल गई, आमालनामा दाएं हाथ में मिला, और ये जनाब पुले सिरात आया तो ये गुजर गया, पता ही कोई नहीं चला किधर आया किधर नहीं आया, हिसाब किताब मेरा हुआ ही कोई नहीं, और अब मैं सीधा जन्नत में हूँ, अब मेरा दिल करे मैं नबी अलैहिस्सलाम के पास जाऊँ, दिल करे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जाऊँ, दिल करे सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह उनके पास जाऊँ, मेरा दिल करे अपने माँ बाप के पास जाऊँ, मैं जनाब जो दुनिया में नेकियाँ की थी उसका फल मैं पा रहा हूँ, एक दफ़ा सुभान लगा था उसकी वजह से मुझे ये मिल गया, मैंने औलाद को हाफिज़ कुरान बनाया था, इतना बड़ा ताज मिल गया जिसकी रोशनी चंद सूरज से भी ज़्यादा बुलंद है, मैंने किसी गरीब की मदद की थी आज मेरी मदद की गई, मैंने वारिसों का हक अदा किया, मुझे जन्नत में विरासत अल्लाह ने अता फरमा दी, और अब मैं यहाँ मज़े कर रहा हूँ। तो कभी ये वाली कैसेट चलाए, कभी उस रंग से मुराकबा मौत करें, कभी इस रंग से मुराकबा मौत करें, अगर ये पाबंदी से करता रहा तो हर गुनाह इसके लिए छोड़ देना आसान हो जाएगा। तो भाई हम सब के सारे मसलों का हल है गुनाहों को छोड़ना और अल्लाह ताला को राज़ी करना, उसकी रहमतों में हिस्सा पाना। देखें जो पराई बकरी होती है ना, उसे आम तौर से कोई घास नहीं डालता, पराई बकरी को घास नहीं डालता, वो जो कुत्ता जिसके गले में पट्टा पड़ जाए ना, उसको भी लोग हड्डी नहीं डालते, ये पालतू है, उसका निशान पड़ा होता है, ये पालतू है, इसको क्या खिलाना। तो भाई हमारे गले में भी अल्लाह ताला की बंदगी का पट्टा डला हुआ है, हम अल्लाह के बंदे हैं, और निस्बत हमें क्या मिली, अल्लाह ताला के नाम की निस्बत मिली, हमने जो अपनी वज़ा क़ता बना ली, दाढ़ी रख ली, पगड़ी पहन ली, सुन्नत के मुताबिक लिबास पहन लिया, ये हमने जो अपनी वज़ा क़ता बना ली, अब हमारी निस्बत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ हो गई, अब हम कहीं अगर जाएंगे किसी और दरवाजे पर तो सिर्फ धुतकारे जाएंगे, जलील और रुसवा होंगे और कुछ नहीं हो सकता।
अब हमने जब अल्लाह को अपने लिए चुन लिया तो बस इसी दर से लगना है और इसी के साथ जुड़े रहना है। और यकीन कीजिए, हमें जो इज्जत मिली अल्लाह ताला के नाम की वजह से मिली। तालिब इल्म को इज्जत अगर मिल रही है तो अल्लाह ताला के नाम की वजह से, उस्ताद को अगर इज्जत मिल रही है तो अल्लाह ताला के नाम की वजह से, सालिक को इज्जत मिल रही है तो अल्लाह ताला के नाम की वजह से, शेख को इज्जत मिल रही है तो अल्लाह ताला के नाम की वजह से, अगर दीनदार तबके को इज्जत मिल रही है तो अल्लाह ताला के नाम की वजह से। जब इज्जतें ही अल्लाह के नाम की वजह से मिल रही हैं, मर के भी उन्हीं के दर पर जाना है, तो आज ही हम उनके दर पर आ जाएं। और इससे पहले कि लोग हमें अल्लाह के दर पे पहुंचा दें, हम खुद ही लौट आए। कब्रिस्तान में हमने कई दफ़ा देखा, आप लोगों ने भी गौर किया होगा, मुर्दे को कब्र में रख देते हैं, मिट्टी डाल देते हैं, यूं कहते हैं रब दे हवाले। सुना जी, कभी ऐसा देखा है? लो जी, रब दे हवाले। बिल आखिर हमने रब के हवाले तो होना ही है। लोगों लोग हमें रब के हवाले करें मौके पे, लेकिन उसकी वो कीमत नहीं है कि आज हम जिंदगी में अपने आप को अपने रब के हवाले कर दें। बिलाखिर रब के हवाले तो होने। वो क्या खूबसूरत किसी ने जो बनाया है, लिखा है, टर्न टू अल्लाह बिफोर यू रिटर्न टू अल्लाह। अल्लाह की तरफ लौट आओ, अल्लाह ताला की तरफ लौट जाना तो है हमने। तो बहरहाल अल्लाह ताला मुझे और आपको, हम सबको आमाल सालिहा की तौफीक अता फरमाए। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين دو اعلانات ہیں دعا کرتے ہیں پہلا اعلان جنگ اجتماع کے لیے ہے جو ایک مہینے مستقل کل انشاءاللہ مغرب بعد یہاں سے بسیں روانہ ہوں گی ایک بس ہماری کل صبح فجر کے بعد بھی روانہ ہو رہی ہے لیکن باقی مغرب کے بعد لوگ نہ آ چکے مغرب میں اور جو ابھی لکھوانا چاہتے ہیں تو لکھوائیں مغرب میں یہاں پہنچیں انشاءاللہ العزیز مستورات جانا چاہتے ہیں تو پردے ساتھ محرم کے ساتھ مستورات جانا چاہتے ہیں تو سفر کریں گے اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائیں گے انشاءاللہ الحمدللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ آج ہمارے ادارے الکہف ایجوکیشنل فاؤنڈیشن کی طرف سے مصر سامان روانہ ہو چکا ہے بائی ایئر فلسطین کے مسلمانوں کے لیے ہم لوگوں نے ابھی کام شروع کیا تھا اور کچھ ادارے جیسے دارالعلوم کراچی ہے پاک ایڈ والے ہیں کراچی میں جامعۃ الرشید والے بیت السلام کراچی میں ہیں وہ ہیں اور اس طرح کچھ ادارے ہیں خبیب فاؤنڈیشن ہیں اور بھی ادارے ہیں جو کیا کہتے ہیں پہلے سے کام شروع کر چکے ہیں ہم نے اس پہ 8-10 دن خوب سوچا ورکنگ کی ان اداروں والوں سے بھی ملے جامعۃ الرشید والوں سے بھی ملا دارالعلوم والوں سے بھی بات ہوئی خبیب فاؤنڈیشن والوں سے بھی بات ہوئی اور بھی مختلف لوگوں سے بات چیت ہوئی جو یہ کام کر رہے ہیں تو ہم دیکھ رہے تھے کہ کوئی ایسا طریقہ ہمیں مل جائے تو اللہ نے مہربانی فرما دی تو NDMA نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی یہ ایک ادارہ ہے تو ہم نے ان کے لاہور کراچی اسلام آباد سارے آفیسز میں رابطہ کیا تو پھر ہمیں معلوم ہوا کہ اسلام آباد سے آج فلائٹ روانہ ہونی تھی یہاں سے مصر کے لیے پرسوں ہی معلوم ہوا تو الحمدللہ ہم نے پھر لاہور سے فوڈ کین جو ہے نا وہ خریدے وہ الحمدللہ لیے پھر فرسٹ ایڈ کا سامان جو ابتدائی اس قسم کا سامان تھا جو خاص طور سے یہ سرجیکل کا یہ ہم نے خریدا الحمدللہ پیکنگ کی اور یہ ہم نے NDMA کو حوالے کر دیا اور آج الحمدللہ وہ سامان الحمدللہ پاکستان سے بائی ایئر مصر کی طرف روانہ ہو چکا ہے اور وہ وہاں پہ وہاں کی جو مقامی NGOs ہوں گی ان کے حوالے ہوگا اور وہ ان کو غذا پہنچائیں گے بہت سے لوگ پوچھ رہے ہیں جی جو راستے بند ہیں تو جائیں گے کیسے راستے سارے بند نہیں ہیں پھر بھی کچھ نہ کچھ راستے نکل آتے ہیں اور وہاں کام ہو رہا ہے ریسکیو کا کام ریلیف کا کام کسی نہ کسی درجے میں چل رہا ہے 100% بند نہیں ہے بہرحال اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ فرمائے تو جتنے بھی مستند ادارے ہیں ایک کل پوسٹ آئی میں نے پڑھی اس میں لکھا ہوا تھا کہ ہم نے غزہ کے نام پر ان کی کوئی اور مدد تنو کی لیکن غزہ کے نام پر ہم نے مال بڑا جمع کر لیا تو کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو صرف پیسے جمع کر رہے ہیں لیکن مستند لوگ بھی ہیں اچھے لوگ بھی
और वो मेहनत के साथ काम कर भी रहे हैं और अल्लाह पहुंचा भी रहे हैं। तो हमें चाहिए कि बेहतर तरीन रास्तों को इख्तियार करते हुए हम सही मुस्तनद लोगों के ज़रिए जो है ये काम करें, तो बहुत खैर का मामला होगा इंशाल्लाह अज़ीज़। अल्लाह ताला आसान फरमाए। और असल तो ये है कि हम क्या कर सकते हैं, ज़्यादा ज़्यादा कुछ खाने पीने की चीज़ें, फ़र्स्ट रेट का सामान, टेंट, ये चीज़ें भिजवा सकेंगे। असल तो ये कि हम गुनाहों को छोड़ दें, अल्लाह की रहमतें आएंगी, हम उनके लिए दुआओं का अहतमाम करें, अल्लाह ताला की तरफ से रहमतें आएंगी। और अगर हमारी किस्मत में ऐसा हमारी ज़िंदगी में देखना हो जाए कि मुसलमान हुक्मरान गैरत ईमानी के साथ एक और नेक हो जाएं, फिर तो मसले ही ठीक हो जाएं। अल्लाह करे हमारी ज़िंदगी में एक ऐसा दिन आए जब ये एक और नेक हो जाएं। अच्छा, यहाँ एक बात और याद आ गई, तो दज्जाल और इमाम मेहदी के हवाले से कर लूँ या टिका के करें? हाँ जी, कर लें जी फिर। अच्छा जी, इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आना है, कब आना है ये अल्लाह जानता है। बाद लोग कहते हैं कि वो नहीं आएंगे, इसको थोड़ा बंद कर दें हज़रत, ये आते ही शोर हो गया, इसको बड़े सुकून से हम बैठे हुए थे। इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला ने आना है, बाद इस गलत फहमी में है, गुमराह करते हैं उम्मत को कि वो आके चले गए या आएंगे ही नहीं। तो उन्होंने आना है, ये बात हदीस से साबित है। जो उनका नाम होगा मोहम्मद, वालिद का नाम होगा अब्दुल्ला, और अरब से होंगे, और अहले शाम के जो नेक लोग हैं, अब्दाल हैं, कुतुब हैं, वो मक्का मुकर्रमा में उन्हें पहचानेंगे। उनकी बुरी बड़ी लंबी तफसीलात हैं, उसमें मुख्तसर बातों का मैं जिक्र करूँगा। इमाम मेहदी के बारे में किसी ने पूछा कि वो हनफी होंगे, सुन्नी होंगे, देवबंदी होंगे, बरेलवी होंगे, क्या होंगे? वकील साहब मुस्कुरा रहे हैं, सारे ही मुस्कुरा रहे हैं। तो जिन्होंने पूछा था ना, वो भी वकील थे। उन्होंने पूछा, जंग के जो शेखुल हदीस हैं दरमाना हबीबुल्लाह साहब दामन बरकातुल आलिया, तो उनसे पूछा, उन्होंने कहा जो भी होंगे मौलवी, तो मैं मौलवियों से चिढ़े ना, होंगे वो मौलवी, वो अल्लाह और उसके रसूल ही की बात बताएंगे जो आज उलमा बताते हैं, जो आज हमें समझ में नहीं आती है, कम आती है। अच्छा, एक और बहुत बड़ी अफवाह चल रही है, कितने ही लोग मुझसे पूछ चुके हैं, वो एक खबर व्हाट्सएप के ऊपर चल रही है कि हजरत जी का नाम लिखे कि हजरत जी ने कसम खा के बताया कि फलाने दिन या फलाने साल या फलानी तारीख को इमाम मेहदी आ रहे हैं। झूठ है, हजरत जी ऐसी बात कर ही नहीं सकते, कोई भी अहले हक में से ऐसी बात कर ही नहीं सकता। जब हदीस के अंदर इतनी बात है कि आना है, तो यही बात तो सब करेंगे, हजरत जी भी करेंगे और की है कि आना है, कब आना है ये तो कोई नहीं बता सकता। नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं बताया, अल्लाह ताला ने नहीं बताया, तारीख का तायुन कोई नहीं कर सकता, बड़े से बड़ा वली नहीं कर सकता, 14 साल में किसी ने नहीं किया। अब अभी आना है, कब आना है ये तो अल्लाह जानता है, ये तो मुझे नहीं पता। कोई कहे कि कब आना है तो इस बात को नहीं कबूल किया जा सकता। मैं कहूं कि अभी नहीं आना तो इसकी भी कोई दलील नहीं, मैं कहूं कि अभी आना तो इसकी भी कोई दलील नहीं। आना है ये बात पक्की है, कब आना है ये अल्लाह जानते हैं, हम क्या करें? हजरत जी एक बहुत खूबसूरत बात इरशाद फरमाते हैं कि एक ये सोच कि इमाम मेहदी ने आना है और एक ये सोच कि दज्जाल ने आना है, दोनों में फ़र्क है। फरमाते हैं इमाम मेहदी का इंतज़ार ना करो, दज्जाल के आने की फ़िक्र करो, क्योंकि जब इमाम मेहदी के आने का सोच ले तो हम मज़ीद ठंडे हो जाते हैं, और जब आएंगे हालात तभी ठीक होंगे। यानी हमने तो करना कुछ नहीं ना, कहते हैं इमाम मेहदी आएंगे हालात तभी ठीक होंगे, अपने आप को फारिग कर जाते हैं। जब ये सोचेंगे कि दज्जाल ने आना है तो खौफ पैदा होगा, अच्छा दज्जाल ने आना तो अच्छा मैं बचाव के लिए क्या करूँ, तो ये ख्याल हमें ठंडा नहीं होने देगा, कुछ फिक्र मुतवज्जे करेगा, यार कुछ मुझे करना है भाई, दज्जाल ने आना है, मेरा क्या बनेगा, मेरी औरादों का क्या बनेगा, फिर फिक्र होगी क्या करें। अब दज्जाल से बचने के लिए नबवी नुस्खा क्या है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया, जहाँ दज्जाल के आने का बताया वहाँ इलाज भी बताया, हर जुम्मे को सूरह काहफ़ की तिलावत पाबंदी से करें, और सूरह काहफ़ की आखिरी 10 आयात या शुरू की 10 आयात रोज़ाना पढ़ लें,
तो दज्जाल हम से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा देंगे। आ जाए, जिसकी आदत है पड़ रहा है तो अभी आ जाए, उसके लिए उसके इंशाल्लाह नुकसान नहीं होगा, अल्लाह के नबी ने बता दिया, तुम्हें इलाज होगा। अच्छा, सूरह कहफ की आखिरी 10 आयत रोज पढ़ना याद नहीं रहता, इसका क्या हल है? इसके कई हल जा सकते हैं। एक हल कि हम 5 नमाजें जो पढ़ते हैं ना, किसी एक नमाज की किसी रकात में इसको मामूल बना लें। मिसाल के तौर पर फजर में या जोहर में या असर में या मगरिब में या ईशा में, फर्ज में या नफिल में या सुन्नत में, कोई एक तय कर लें, भाई ईशा की नमाज के बाद 2 सुन्नतें पढ़नी है ना, तो उसमें हम ये पहली 10 आयतें पढ़ लें। वो तो पढ़नी ही पढ़नी है, खुद बखुद ये अमल भी हो गया, बगैर किसी इजाफी मेहनत के, और गलती इसमें नागा भी नहीं होगी, वरना नमाजी आदमी से भी नागा हो जाएगी, हो सकती है। तो ये एक क्या कहते हैं ट्रिक है, इस तरीके से बना ले, या जो तरीका अच्छा लगे, पढ़नी रोज है, इस पर हम। और करना हमें क्या है भाई, जरूरत है। बाकी जब इमाम मेहदी आएंगे तो यकीनन सख्त और उनके दज्जाल वक्त है, उम्मत के ऊपर बड़ा सख्त वक्त होगा, वो बेशुमार शहादतें होंगी, बड़े बड़े मामला पेश आएंगे, तो उन मामला से निमटने के लिए, संभालने के लिए रूहानी और ईमानी। और ये बात याद रखिए कि जैसे इमाम मेहदी आएंगे ना, तो काफिर तो उनका इंकार ही करेंगे, मुसलमानों के अंदर भी बहुत बड़ी तादाद इमाम इंकार कर देंगे, वो कहेंगे मैं मेहदी और हकीकी होंगे, लेकिन मुसलमान उनका इंकार करेंगे, वो कहेंगे नहीं आप नहीं है। ये सोशल मीडिया के पीछे चलने वाले, उलमा के पीछे चलने वाले, ये करेंगे फौरन पहचान लेंगे, के पीछे चलने वाले फौरन पहचान लेंगे। अब बादल क्या कर रहे हैं, उलमा कर रहे हैं, उलमा से दूर कर रहे हैं, उलमा से दूर कर रहे हैं। पहले इमरान खान के बारे में सुनना था कि जी जन्नत के टिकट वहां, अब जमात के बारे में सुनने में आ रहा है जी जलाया पता नहीं क्या करना जन्नत, क्या आम उलमा से दूर, उलमा से नफरत और बदनामी करवा के उलमा से कर दो दूर, उसके बाद जो मर्जी बोलते चले जाओगे बोलते चलेंगे। अब जैसे सुना किसी ने कहा जी नवाज शरीफ में जाना वाले से आते हैं, तो इस तरह से थी, याद रखिएगा एक जुमला, एक बात ध्यान में रखिएगा, बड़े लेवल के मशहूर लोग जब कोई बात करते हैं, मैं एक आदमी थे कि एक मुखालिफ बन के किसी भी सियासी लीडर की जिसकी आवाज सुनी जाती है, जब जुबान से लफ्ज निकलता है ना, उसके कुछ ना कुछ असरात जरूर आते हैं। अगर ये 1,00,000 लोगों ने सुनी होगी तो उसमें कुछ ना कुछ तादाद, चाहे 2, 4, 10 लोगों की हो, उस पर यकीन कर लेंगे। वजह क्या है, कलामुल मुलुकी मुलुकुल कलाम, बादशाहों की बात बातों की बादशाह होती है, बड़ों की बात ये बातों में बड़ी होती है, उसके असरात बड़ी तेजी से फैलते हैं। जैसे एक पिछली दफा मशहूर हुआ था, घबराना नहीं है, तो हर एक को पता है, आते तो हैं लगाते तो हैं, हर एक को पता है। इस तरह के जब निकलते पानी, बारिश होती है तो ज्यादा पानी आता है, ज्यादा बारिश होती है तो ज्यादा पानी आता है, कान से निकल गया जुमला, अब इसके असरात सारी, जो भी इन्फ्लुएंसर होते हैं हर जगह उनकी बात का असर पहुंचता है। इसी तरह इस किस्म का कोई जुमला जो ईमान के खिलाफ हो, जो दीन के खिलाफ हो, शरीयत के खिलाफ हो, आपने अपने लीडर के लिए लगा दिया, किसी ने बोल दिया, ईमान का भी गया और कहीं औरों का भी जाता है। इलाज क्या है, अल्लाह वालों की, नेक लोगों की, उलमा की सोहबत, और बातिल वो किसी दीनदार के रूप में हो, किसी लीडर के रूप में हो, किसी क्रिकेटर के रूप में हो, किसी स्पोर्ट्समैन के रूप में हो, और किसी ये जो सोशल वर्कर होते हैं, खिदमत वाले होते हैं, नासे, किसी भी रूप में बातिल आएगा, तमाम की बात कौन होगी, आप उलमा कराम से दूर करने की कोशिश करेगा। तो आवाम को उलमा से दूर कर दो, फिर जिस मर्जी बात के ऊपर जन्नत तकसीम कर दो।
जिस हिसाब से ये बड़े, ये बात खुदा ना खासा आ सकता है जी, फलाने लीडर को आप वोट दोगे तो सूद खाओ, जुआ खेलो, शराबें पियो, जिना भी करो, जाओगे जज में। अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन होने की उम्मीद है इसकी, क्योंकि ट्रैक हमने वो ले लिया है, हक को छोड़ बैठे, एतदाल को छोड़ बैठे। तो बहुत सारे मामलात हैं। तो इमाम मेहदी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह तआला ने आना है, और हम ये अल्लाह से मांगते हैं अगर जिंदगी में उनका आना है, साथ उनकी मायत में हो, और अगर हमारी जिंदगी में उन्होंने नहीं आना तो अल्लाह हमें उनसे मोहब्बत करने वालों में शामिल फरमा ले, और अल्लाह इस बात से बचा ले कि हमारी जिंदगी में वो आए और हम उनके वो पहचान ना सके और उनकी मुखालफत करें। ये तबाही और बर्बादी है। अच्छा जी, ये बात आपको समझ में आई है कि इमाम मेहदी आएंगे तो कुछ लोग इनकार कर देंगे, मुसलमान, समझ में आती है कि नहीं आती? आ गई है? इसकी दलील भी दे दूं या समझ में आ गई है तो दलील ना दूं? दलील दे दूं जी, बहुत अभी अल्लाह ने दिल में डाली है ये बात। मदीना तैयबा में यहूदी और मदीना तैयबा में दो कबीले थे, और हजरत जो बाद में अंसारे मदीना बने, उनको क्या कहते थे? नबी आने वाले हैं, हम उन पर ईमान ले आएंगे, तुम्हें मलिया कर देंगे। हम उन पर ईमान ले आएंगे। इमाम मेहदी का इंतजार करने वाले, तवज्जो से इस बात को समझें, यहूदी जो अहले किताब थे, जिनके पास इल्म था कि नबी आखिर जमान आने वाले हैं, यकीन की हद तक बात करते थे। कुरान के अंदर भी आता है नबी अलैहिस्सलाम को ऐसे पहचानते थे जैसे अपनी औलाद को, कोई बेटे को पहचानता है कोई, इतना यकीन कामिल। क्या कहते थे? वो आएंगे, हम उन पर ईमान लाएंगे, तुम्हारा बेड़ा गर्क कर देंगे। हुआ क्या? जब वो आए तो इनकार कर दिया अंदर के बुख्स की वजह से। तो वह अहले किताब थे, उनके पास यकीनी खबर थी, हमारे पास भी यकीनी खबर है कि इमाम मेहदी ने आना है, लेकिन हम उनके हक में खड़े हों, उनके साथ उनकी वाइयत में खड़े हों, इसके लिए हमें आज उलमा की सोहबत इख्तियार करनी पड़ेगी, अहले हक में आना पड़ेगा, वरना जिस तरह उन्होंने ये इल्म के बावजूद इंकार कर दिया तो बहुत कर देंगे, कि वहां जाने में पता लगेगा कि भाई हमें तो ये गुनाह छोड़ने पड़ेंगे, अपनी चौधराहट हमारी जाती है, सरदारी लीडरी जाती है, वो छोड़ो जी, इंकार करो उनका। तो ये अभी होना है, अब उन्होंने कब आना है ये नहीं मुझे पता, लेकिन गुमान है कि ऐसा होगा कि अपने पेट के लिए, अपने मामले के लिए इंकार कर देंगे, तो कितने मुसलमान इसमें खराब होंगे। तो सारी बातों का खुलासा क्या निकला? उलमा की सोबत, अहले हक की सोबत। दुआ कर लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु अला नबी उम्मील करीम। ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين। अल्लाह, हम आपके आजिज़ मिस्कीन बंदे हैं, अल्लाह ज़ाहिर में बंदे, हकीकत में नहायत ही गंदे हैं। या अल्लाह, हमारे दिलों की गंदगियों को दूर फरमा, हमारे सीनों को अपने नूर से मुनव्वर फरमा, हमारे दिलों को अपनी याद से आबाद फरमा। या अल्लाह, हम सब के तमाम सगीरा कबीरा, अगले पिछले, ज़ाहिरी बातनी गुनाहों को माफ़ फरमा, तमाम हाजरीन की तमाम दिली नेक और जायज़ हाजात को पूरा फरमा। या अल्लाह, फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा, कश्मीर के मुसलमानों की मदद फरमा। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। रब करीम, हमारी दुआओं को कबूल फरमा, इस्लाम के का बोल बाला फरमा, कुफर का मुँह काला फरमा। तमाम मुसलमान हुक्मरानों को एक और नेक होकर या अल्लाह, मुसलमानों के लिए, मुसलमानों की हिमायत में फ़ैसले करने की तौफीक अता फरमा। काफिरों के खिलाफ बेहतर हिकमत अमली, शर के मुताबिक हिकमत अमली बनाने की तौफीक अता फरमा। करना चाहते थे रह पाए, और वो लोग जिनका हक है कि उनके लिए दुआएं करते रहा करें, या अल्लाह सब के लिए फैसले फरमा। सैयदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही व अहले बैती अजमाईन, आमीन। www.darsquran.com